हेलो ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, नमस्कार। मेरा नाम डॉक्टर बलराज गोयत है। मैं आयुर्वेदिक मेडिकल ऑफिसर के पद पर हरियाणा गवर्नमेंट में कार्यरत हूँ। मेरी चिकित्सा के 30 वर्षों में ये देखने में आया है कि हमारे बहुत से लोग, भाई बहनें, माताएं बहनें, कई पुरानी बीमारियों से ग्रस्त होते हैं और उनको बड़ी परेशानी होती है। या तो उनका इलाज नहीं हो पाता है या फिर वो एक्सप्लोइट होते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बीमारियां और उनकी चिकित्सा जो कि आयुर्वेद में लिखी हुई हैं, मेरा अनुभव रहा है, उनके बारे में आपको अवगत करवा रहा हूँ। आज का मेरा टॉपिक है काश, कफ, खांसी का आयुर्वेदिक उपचार। तो इस 30 वर्षों में मैंने बहुत कुछ देखा है, पाया है, इलाज किया है, सफल रहा हूँ और कई जगह असफल भी रहा हूँ। अब 30 वर्षों के दौरान जो मुझे आयुर्वेद से मिला है, जो कि मैं आप लोगों को दे सकूँ, उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। कहने का तात्पर्य यह है कि मैं आपको अपने अनुभव बताने जा रहा हूँ जो लोगों की खांसी की चिकित्सा में सफल रहे हैं। पहले तो मैं कारणों पे जाना चाहता हूँ कि खांसी के कितने प्रकार हैं, क्या कारण हैं। खांसी आयुर्वेद के हिसाब से 5 प्रकार की होती है: वातज, पित्तज, कफज, अक्षतज और अक्षज। कॉमनली 3 ही तरह की खांसियाँ देखने में आती हैं: वातज कास, ड्राई इरिटेटिंग कफ, कफज कास, हम कह सकते हैं इसको प्रोडक्टिव कफ, और तीसरी होती है अक्षयज कास, मतलब शरीर की वीकनेस के कारण, धातुओं की अक्षीणता के कारण, लंबी बीमारी के कारण, जैसे कैंसर के कारण कमजोरी आना, बुखार के कारण कमजोरी आना, डायबिटीज़ के कारण कमजोरी आना, इनके साथ सब खांसी होती है तो बहुत ही परेशानियों का सामना करना पड़ता है। उसको ठीक करना कोई आम बात नहीं है। इसके लिए हम स्टेप बाय स्टेप ब्रीफ में आगे लेते हैं ट्रीटमेंट को। अब आते हैं हम कॉमन ड्रग्स। कॉमन ड्रग्स में हमारा सीतोपलादी या तालीशादी चूर्ण बड़े कॉमन हैं। लोग इसको प्रयोग करके हमारे पास आते हैं, या कोई भी प्रैक्टिशनर है इन्हीं स्टेज में सीतोपलादी या तालीशादी से ट्रीटमेंट करता है। इनसे ट्रीटमेंट हो भी जाता है, कई बार नहीं भी हो पाता। तो फर्स्ट प्रेफरेंस यही है कि सीतोपलादी या तालीशादी 2 से 3 ग्राम तक दिन में 2 या 3 बार शहद से लें। इससे आराम नहीं आता तो फिर हम आगे चलते हैं। उसके लिए है अभरक वसन है, 64 प्रहरी पीपल है, प्रवाल पिष्टी है। इनको 125 mg की मात्रा में दिन में 3 बार सीतोपलादी चूर्ण के साथ मिलाकर हम यूज करते हैं तो रिलीफ मिलता है। अब ये देखने में आया है कि इनसे भी आराम नहीं आता कई बार, तो उसके लिए वासावले, कंटकार्यावले, द्राक्षावले और चंद्रामृत रस का प्रयोग किया जाता है। वासावले या वासा एक ऐसा ड्रग्स है जो हर घर में होना चाहिए, और ये हर प्रकार की खांसी, वातज, पित्तज, कफज, अक्षतज और अक्षयज, सब में बड़ा प्रभावी सिद्ध हुआ है। मैंने अपनी प्रैक्टिस में मैं वासावले, द्राक्षावले का, कंटकार्यावले का बड़ा प्रयोग किया है, क्योंकि हमारी जो सेंटर है उसमें बड़ी पर्याप्त मात्रा में सीतोपलादी, कंटकार्यावले, द्राक्षावले, वासावले प्रयोग होते हैं। तो देखने में आया कि मैक्सिमम लोग हैं इन दवाइयों से ठीक हो जाते हैं। उसके बाद कुछ अन्य कारण भी छुपे हुए होते हैं, जैसे अगर कफ जमा हुआ होता है या पेट में गैस या कब्जी होती है तो भी खांसी के दौरे विशेषकर रात को आते रहते हैं।
उसका कारण ये होता है कि रात को ठंड होती है, शीत गुण बढ़ जाता है, वात और कफ भी ठंडे होते हैं। इससे क्या है कि दोनों का साइमल्टेनियसली जब कॉम्बिनेशन होता है तो वातस्कास के दौरे विशेषकर रात को आते हैं। इसके लिए हमें क्या करना चाहिए कि कई बार जो पेशेंट्स होते हैं जिनको गैस है, कब्जी है और खांसी है साथ में, तो हमें उसकी चिकित्सा भी करनी चाहिए। मतलब अकेले खांसी की दवाइयाँ ना लेकर साथ में जैसे त्रिफला है, हरड़ है, अभ्यरिष्ट है, इसका सेवन किया जाए, क्योंकि अपान वायु समान वायु और उदान वायु का आवरण करके कफ की उत्पत्ति करती है। इसके बारे में थोड़ा हम आगे चलेंगे। जैसे आपको कफजकास है, किसी पेशेंट को कफजकास है, मतलब बलगम आता है और वो ठीक नहीं होता है, तो जो उपरयुक्त फार्मूलेशन है, शीतोपलादी चूर्ण है, अभ्रक भस्म है, प्रवाल पिष्टी है, इसके साथ त्रिकटु या टंकण भस्म 250 mg बीडी मिलाकर लेते हैं शहद के साथ, तो कफ में काफ़ी बेनिफिट मिलता है। इसके बाद हम लास्ट में चलते हैं अक्षयज कास के बारे में। मतलब शरीर की कमजोरी के कारण, धातुओं की अक्षीणता के कारण, जैसे कैंसर है, डायबिटीज़ है, क्रोनिक फीवर है और भी अन्य बीमारियां जिसके कारण शरीर वीक हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है और खांसी के दौरे आते हैं। अगर उपयुक्त दवाइयों के साथ साथ स्वर्ण बसंत मालती रस लिया जाए, एक गोली सुबह शाम शहद या मलाई के साथ, तो काफ़ी बेनिफिट मिलता है। अब डायबिटीज़ के जो पेशेंट होते हैं वो भी काफ़ी सफ़र करते हैं, तो डायबिटीज़ के लिए क्या करें हम, बसंत कुसुमा का रस की एक गोली सुबह शाम सेवन करें तो उसमें काफ़ी रिलीफ मिलता है। सारांश यह है कि शीतोपलादी चूर्ण, तालिसादी चूर्ण, द्राक्षावले, वासावले, कंटकारी आवले, स्वर्ण बसंत मालती, अगर कॉमनली इनमें से 2 ड्रग, 3 ड्रग या 4 ड्रग ज़रूरत के हिसाब से, किसी चिकित्सक के परामर्श के हिसाब से अगर ले जाएं तो डेफिनेटली रिलीफ मिलता है। ऐसे हमने कोविड के दौरान हज़ारों पेशेंट ठीक किए हैं जो कहीं भी ठीक नहीं हुए और आयुर्वेद में आगे उनका इलाज हुआ है। तो मैं आप लोगों से यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ताकि मेरा मोटिवेशन बढ़े और आप लोगों को अपना आयुर्वेद का चिकित्सा का अनुभव देने पाऊँ। धन्यवाद। क्या नाम है आपका? रुपैदा जी। कहाँ से आए हो? रामपुर जंगी से। आपको क्या दिक्कत थी मेरे पास आए तब? जी खांसी थी मुझे। कितने दिन से? 7 महीने हो गए जी मुझे। कहाँ कहाँ दवाइयाँ खाई? जी कालका भी से भी खाई दवाई, पिंजौर से भी खाई थी, और जी तुम्हारी 6 में से भी खाई थी, और मड़ा वाले से भी खाई, उससे कोई फर्क नहीं पड़ा। अच्छा, और आप मेरे पास आए? अब तुम्हारे पास आई थी मैं। हाँ, तो कितने दिन दवाइयाँ खाई आपने? 5 दिन दवाई खाई थी। कितनी पुड़िया खाई? जी तुम्हारी 10 पूरी खाई मैंने। उसके बाद बिल्कुल ठीक हो? बिल्कुल ठीक जी। 100%? ठीक। ओके।